बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कुकिंग कैपिटल विद वकास। आज हम बनाने जा रहे हैं पालक के और बैंगन के पकोड़े। इसके लिए जो मुझे चीज़ें दरकार हैं वो हैं, सबसे पहले मैंने हाफ़ के जी के करीब पालक लिया, उसको मैंने बारीक काट लिया। उसके बाद मैंने तकरीबन बैंगन लिया है, उसको मैंने स्लाइस में काट लिया बारीक बारीक करके उस और पानी में भिगो दिया। अगर मैं पानी में नहीं भिगोऊंगा तो वो ब्लैक सा हो रहेगी, यानी कि रंग छोड़ी, इसलिए मैंने वो पानी में डाले हुए हैं। उसके बाद मैंने ज़ीरा लिया 1 टेबल स्पून, लाल मिर्च लिया मैंने तकरीबन 1 टेबल स्पून, साबुत जो है सूखा धनिया मैंने लिया एक टेबल स्पून, बारीक कुटी हुई मैंने इसे, अगर आप चाहें तो इसको अच्छी तरह क्रश भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने छोटी छोटी बारीक कर ली थी। सब्ज़ मिर्च वो ली है 3 से 4 अदद। कसूरी मेथी ली है मैंने तकरीबन 1.5 टेबल स्पून। नमक हस्बे जायका तकरीबन मैंने वैसे एक या डेढ़ टेबल स्पून डालूँगा। उसके बाद गरम मसाला लिया मैंने तकरीबन 1 टेबल स्पून, और बेसन लिया मैंने तकरीबन 2 कप। चलें अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इंग्रेडिएंट्स है वो उसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले हम बेसन डालेंगे। गरम मसाला, सब्ज़ धनिया, सब्ज़ मिर्च मैंने थोड़ी सी बारीक काट ली थी। कसूरी मेथी, लाल मिर्च, नमक तकरीबन ½ टेबल स्पून, धनिया, इसे थोड़ा सा मसल लेंगे। ज़ीरा, ये भी थोड़ा सा हम मसल लेंगे। चलें मिक्स करते हैं। ऐसा ऐसा हम पानी इसमें ऐड करेंगे। बेसन हमारा तकरीबन रेडी है। अब दूसरा हम तैयार करते हैं। अब हम बैंगन का मिक्सर तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने सबसे पहले इसे बेसन लिया, साथ ही हम ये सब्ज़ मिर्च इसमें ऐड करेंगे। धनिया थोड़ा सा ये भी ऐसे पीस लें। ज़ीरा, कसूरी मेथी, लाल मिर्च, गरम मसाला, थोड़ा सा हम हस्बे ज़रूरत नमक, अब हम इसमें बैंगन ऐसे डालते जाएंगे।
एक एक करके हम ऐसे मैरिनेट कर लेंगे। चलें, सबसे पहले हम अपने ये पालक के पकौड़े निकालते हैं। अब हम बैंगन के पकौड़े बनाएंगे। बैंगन को ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये बिल्कुल बारीक से होते हैं, थोड़ी देर बाद ही नरम होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए जैसे ही वो गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाए हमने इन्हें उतार लेना है। हमारे बैंगन और पालक के पकोड़े बिल्कुल रेडी हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।